Dr. Amit Mitraji, Sri Haseeb Drabu Sahab, Sri Pankaj Patel Ji, Sri Sahaj Ji, or Upasthit Mitro. Friends, I was fortunate enough that I was finance minister when VAT was implemented in this country. In the year 2005, I think it was May or June, when VAT was implemented. And I became finance minister of Bihar in the month of November. So I've seen the difficulties in implementation of VAT. And I'm fortunate enough that after a gap of 4 years, I've again become a finance minister of Bihar when GST is being implemented in this country. So, isliye mitro, maine dono daur ko dekha hai. VAT ke daur ko bhi dekha hai aur GST ke daur ko bhi dekh raha hu. And I still remember Mr. Atal Bihari Vajpayee was Prime Minister of this country. And everything was ready. It was at the final stage of implementation of VAT. But some BJP leaders, they opposed VAT. And in the Goa meeting, and at that time, Mr. Jaswant Singh was the finance minister. And the NDA government could not implement VAT. And when UPA came into power in 2005, and Chidambaram was finance minister, and then it was implemented. So I said that today, jitne concern hai, and this fear of unknown, what will happen, kya hoga? So that fear of unknown was there, and was there at that time also. And at that time, Mr. Chidambaram has announced compensation for 3 years. And most of the state, they know, prior to VAT, there is a growth of 3% 1 year, then 15%, again growth of 4%, then 15%. There was not even growth in the sales tax regime. Aur mitra mujhe batate bhi khushi ho rahi hai ki 3 saal ke liye compensation ki ghoshna ki gayi thi, but after 2 years, no state came forward to claim any compensation. And the state coffers are full because of VAT, and there was even growth in the revenue. 15%, 18%, 20%, it was not uneven like 3% in 18%. Tisra Mitro, I am confident, I am not so pessimistic, I am fully optimistic because I have seen the era of VAT, I have seen the era of sales tax, I am seeing the era of my GST. And I am completely ashamed कि अगर 5 साल के लिए कॉम्पनसेशन का प्रावधान किया गया तो मुझे नहीं लगता है कि 2 साल 3 साल के बाद किसी स्टेट को और कॉम्पनसेशन के लिए केंद्र की सरकार के पास आना पड़ेगा. और जैसा अभी मिस्टर हसीब दरबू जी ने कहा कि 14% ग्रोथ स्टेट्स का एश्योर्ड है, एंड व्हाई मिस्टर चिदंबरम, आई शुड नॉट टेक नेम ऑफ एनी फाइनेंस मिनिस्टर, बट व्हाई they were not able to implement GST? Because there was a trust deficit amongst the states and the central government. Because thousands of crores of revenue because of phasing out of CST was pending with the central government. And Mr. Mitra ne kaha ki us samay ki central government ne refuse kar diya dene se. Lekin aaj states, aur jab states ko ye laga ki nahi hamara revenue protect rahega, to everybody came on board. Aur mitron, jaisa kaha Mitra ji ne bhi, ki each and every decision has been taken unanimously. This is the ye GST council ki khasiyat hai. And in that GST council, either it is Mr. Drabu or Mr. Amit Mitra or Mr. Ishak, they don't come there as a representative of their party, but they come there as the finance minister of their state, and all the finance ministers are concerned regarding to protect the revenue of their states. वो कोई कांग्रेस, बीजेपी और तृणमूल कांग्रेस या किसी पार्टी के नेता के रूप में वहां पर नहीं आते हैं, होगी किसी पार्टी के, और मेरे राज्य का रेवेन्यू कैसे प्रोटेक्ट हो, मेरे राज्य का कैसे डेवलपमेंट हो. और इसीलिए अलग अलग मत रहते होंगे, बीजेपी रूल्ड स्टेट्स के भी बहुत सारे इश्यूज पर अलग मत रहते हैं, लेकिन सारे के सारे निर्णय सर्वसम्मति से वहां पर लिए गए. और अगर जीएसटी के बारे में मुझे अगर कहना हो तो मैं
एक शब्द कहूंगा, इट इज एन हरक्यूलियन टास्क. ये जो टास्क है, इट इज हरक्यूलियन, जिजेंटिक टास्क, अनप्रेसिडेंटेड, इनॉर्मस टास्क. और मुझे लगता है कि इस तरह के निर्णय करने के लिए नरेंद्र मोदी और अरुण जेटली जैसा ही नेता चाहिए, तभी इस तरह का कोई बड़ा रिफॉर्म इस देश के अंदर लागू हो सकता है. नहीं तो ये इस तरह का रिफॉर्म लागू नहीं हो सकता था. एंड द वे मिस्टर मिस्टर अरुण जेटली कंडक्ट्स द जीएसटी काउंसिल मीटिंग, लिस्टिंग फॉर 4 hours, 5 hours, और जिस तरह से मीटिंग को कंडक्ट कर कंसेंसस बनाने का प्रयास, इसे मैंने कहा कि इट इज अ हरक्यूलियन टास्क. और फ्रेंड्स, एज यू ऑल नो, इन द प्री जीएसटी रीजन देयर वाज़ द एंट्री टैक्स, देयर वाज़ अ परचेस टैक्स, देयर वाज़ अ ऑक्ट्रॉय. मुंबई म्युनिसिपल कॉर्पोरेशन वॉज अर्निंग मोर देन 5,000 crore बिकॉज ऑफ ऑक्ट्रॉय. स्टेट्स लाइक पंजाब एंड हरियाणा, देयर वाज़ अ परचेस टैक्स 3,000 crore, 4,000 crore. States like Bihar having entry tax 3,000 crore per year out of entry tax. Then there was a luxury tax, surcharge, additional taxes. यानी इतने तरह के taxes थे, इसको integrate करने करके एक GST लागू करना कितना difficult काम था, कितना बड़ा काम है. Threshold था excise के अंदर 1.50 crore, 1.5 crore से नीचे जिसका turnover है, he was exempted from excise. Then सर्विस टैक्स 10 lakh, फिर जीएसटी में ये वैट में थ्रेशोल्ड कहीं 10 lakh, कहीं 15 lakh, कहीं 5 lakh, कहीं 10 lakh. एग्जेम्प्टेड आइटम्स इन द स्टेट्स, इट वाज 100 आइटम्स फॉर एग्जेम्प्टेड. इन द एक्साइज रीजन 250 ब्रॉड कैटेगरीज विच अमाउंट अबाउट 1,000 ऑफ HSN कोड आइटम्स वर देयर. देन देर वर आइटम्स ऑफ लोकल इंपॉर्टेंस. देर वॉज नो कंपोजिशन स्कीम एट द सेंट्रल लेवल. राज्यों के अंदर कॉम्पोजिशन स्कीम थी, लेकिन अलग अलग प्रकार की कॉम्पोजिशन स्कीम थी. राज्यों के अंदर चेक पोस्ट थे, कहीं थे कहीं नहीं थे. ई वे बिल बिहार में था, किसी राज्य में था, किसी राज्य में नहीं था. एंड डिफरेंट लेवल ऑफ ऑटोमेशन, 37 डिफरेंट सिस्टम ऑफ टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन, वेरिएशंस इन टैक्स क्रेडिट्स, रिफंड्स, रजिस्ट्रेशन, पेमेंट. देन देयर वाज अ सेपरेट स्टेट लॉज, सेपरेट स्टेट लॉज. Then the central law or state laws may be itna difference, different type of forms, different type of processes. Itni jo bhinnatayein thi, itni jyada jo itne alag alag prakar se jo tax system operate kar raha tha, usko integrate karke ek tax system create karna, ye kitna bada kaam hai. अगर आप पीछे जाकर देखेंगे तब आपको ध्यान में आएगा. एंड नाउ एज ऑन टूडे 7 सेंट्रल टैक्सेस, 8 डिफरेंट स्टेट टैक्सेस, 13 डिफरेंट सेंट्रल सेसेस एंड टर्नओवर टैक्स एंड सरचार्जेस आइदर सब्ज्यूम्ड और दैट दे हैव बीन अबॉलिश्ड. देन दिस सेंट्रल सेल्स टैक्स विच इज द ओरिजिन बेस्ड टैक्स विच हैज बीन कंप्लीटली फेज्ड आउट. देन देयर वाज अ कैस्केडिंग एक्साइज ड्यूटी का, एक्साइज का सेट ऑफ फ्री मिलता था आफ्टर इन द सेल्स के अंदर. एंड दैट वॉज गेटिंग ए कैस्केडिंग. एंड नाउ द बॉर्डर कंट्रोल्स हैज बीन रिमूव्ड. और मित्रों, ये पूरा जो सिस्टम है, और इसीलिए रिड्यूस्ड इंटरफेस बिटवीन टैक्स पेयर एंड टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन. और इसलिए मित्रों, मैं जो कहना चाह रहा था कि नाउ देयर इज अ कॉमन एग्जेम्प्टेड लिस्ट, uniform rate structure, identical registration, composition threshold is also common for the state and the center, common system of compliances, common business processes, identical rules and forms, common and shared IT infrastructure, common user interface across the country. ये क्या कोई सामान्य चीज थी क्या? इस देश के अंदर 29 राज्य हैं, और अगर टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन हो तो 37 टैक्स एडमिनिस्ट्रेशन है जो अलग अलग साइलोज में काम कर रहे थे, और इन सब को इंटेग्रेट करके एक सिस्टम क्रिएट करना. एंड फ्रेंड्स, आई हैड बीन टू 8 डिफरेंट कंट्रीज टू स्टडी इंप्लीमेंटेशन ऑफ जीएसटी एज अ मेंबर ऑफ इम्पावर्ड कमिटी, एज अ चेयरमैन ऑफ इम्पावर्ड कमिटी. अब मैंने दुनिया के 8 देशों का दौरा करके जीएसटी की इंप्लीमेंटेशन को देखा है, और उन अधिकांश देशों में टैक्स कलेक्शन का काम फेडरल गवर्नमेंट करती थी.
In 90% of those countries, the most of the revenue is being collected by the federal government and then distributed amongst the states and the federal government through a formula. लेकिन भारत के अंदर एकदम डिफरेंट स्थिति थी इस अगर एक चार लाइन में अगर कहना हो अ कॉमन एंड यूनिफॉर्म इनडायरेक्ट टैक्स कोड अक्रॉस अ कंट्री विथ 37 डिफरेंट टैक्स ज्यूरिस्डिक्शंस 16 डिफरेंट टैक्स लेवीज एंड 15 काइंड्स ऑफ सेसेस सरचार्ज अंडर 8 डिफरेंट कॉन्स्टिट्यूशनल एंट्रीज कॉल्ड फॉर अ ग्रैंड यूनिफिकेशन दिस वॉज अ ग्रैंड यूनिफिकेशन across legal frameworks, IT systems, and tax administration systems. मित्र मैंने इस background का इसलिए जिक्र किया कि हम पुरानी बातों को भूल जाते हैं VAT के पहले sales tax कैसे काम करता था we don't remember most of the people they don't even try to remember क्या थी sales tax में स्थिति और 1 जुलाई के पहले इस देश के अंदर किस तरह की व्यवस्था थी और इतनी बड़ी व्यवस्था को यूनिफाई करना इंटीग्रेट करके एक सिस्टम क्रिएट करना एक कितना बड़ा काम था कितना बड़ा जिजेंटिक टास्क है और इसलिए नेचुरल है कि कुछ इश्यूज होंगे कुछ मुद्दे होंगे और मैं कुछ मुद्दों की ओर आपका ध्यान आकर्षित करना चाहूंगा सबसे ज्यादा विरोध किन लोगों ने किया सूरत में सबसे ज्यादा विरोध क्यों हुआ क्योंकि पहले टेक्सटाइल या फैब्रिक पर किसी तरह का टैक्स नहीं था तो फॉर द फर्स्ट टाइम द फैब्रिक द क्लॉथ मर्चेंट्स दे केम अंडर द जीएसटी रिजिम और दे केम अंडर एनी काइंड ऑफ टैक्स रिजिम विच दे वर नॉट अर्लियर दूसरा एमएसएमई क्योंकि पहले जो माइक्रो एंड स्मॉल मीडियम इंटरप्राइजेस दे वर एग्जेम्प्टेड फ्रॉम एक्साइज ड्यूटी And now they have come under the ambit of GST. And these micro and small and medium enterprises, सबसे ज्यादा issues उन्हीं लोगों के हैं सबसे ज्यादा कठिनाई भी जो हो रही है वो उन्हीं लोगों को हो रही है तीसरा the traders are not tax savvy. I think the manufacturers are hardly 10 or 15% of the entire GST के अंदर जिन्होंने रजिस्ट्रेशन कराई 80% of them are traders. And most of the traders, they are not tax savvy. And in the GST regime, in the pre-GST regime, it was not end-to-end automation. Now this is end-to-end automation. तो इसके कारण कई तरह की कठिनाइयां आ रही हैं. Then HSN code. Earlier HSN code was being used only by in the excise department and it was not for all the manufacturers. And now HSN code has been implemented for all the GST. Then invoice matching. Then the returns, then the refunds, और जो एक बड़ा इश्यू कंज्यूमर के पॉइंट से आ रहा है कि जब कंज्यूमर देखता 28% तो रिएक्ट करता है जबकि सच्चाई यह है कि इन द प्री जीएसटी रिजिम ऑल्सो द टैक्स पार्ट वॉज मोर देन 28% बट द एक्साइज ड्यूटी वॉज इनविजिबल इट वॉज अ पार्ट ऑफ द प्राइस इट वॉज अ पार्ट ऑफ द कमोडिटी And it was not visible to the consumer. So if it was 14% excise duty, it became part of the commodity. And only VAT part was visible. लेकिन अब कोई अगर वॉशिंग मशीन खरीदने जाता है तो कहता है कि 28% टैक्स देना पड़ रहा है अर्ली इट वॉज ओनली 14%. सो दैट इनविजिबल एक्साइज पार्ट हैज बिकम विजिबल सो आई हैव सजेस्टेड एंड मेनी ऑफ माई कोलीग्स हैव सजेस्टेड टू द जीएसटी काउंसिल कि जो इनवॉइस मिलता कंज्यूमर को फॉर बिजनेस टू कंज्यूमर द फाइनल प्राइस इंक्लूडिंग ऑफ ऑल टैक्सेस शुड बी विजिबल इट शुड नॉट बी एंड बैक कैलकुलेट करके आप 18% 24% में कैलकुलेट कर दीजिए क्योंकि जब कॉमन मैन कोई चीज खरीदने जाता है तो रिएक्ट करता 28% 18% देखकर इसलिए मैंने एक सजेशन दिया है हम लोग इस काम में लगे हैं एंड आई हैव सीन इन न्यूजीलैंड And many other countries, if there is an invoice of less than $1,000, then the tax part is not reflected in the invoice. Only the final price, which includes all the taxes, that is visible in the invoice. From the consumer point of view, this is very important. Or इसलिए visibility of tax rates. और मित्रों, आगे आने वाले दिनों के अंदर
एक एंटी प्रॉफिटिंग की बात आई है और मित्रों जब 178 आइटम्स पर टैक्स रेट को 28% से घटाकर 18% कर दिया गया देन व्हाई दिस बेनिफिट शुड नॉट बी पास्ड ऑन टू द कंज्यूमर्स एंड इफ इट इज नॉट बीइंग पास्ड ऑन टू द कंज्यूमर्स तो क्या मार्केट इकोनॉमी पर छोड़ दें फ्री इकोनॉमी के नाम पर मार्केट पर छोड़ दें एंड लेट द बिग मैन्युफैक्चर और द अदर पीपल दे गो ऑन मेकिंग दे आर दे गो ऑन मेकिंग प्रॉफिट्स विदाउट पासिंग ऑन द बेनिफिट ऑफ द कंज्यूमर्स और इसे अगर हमने और आज कैस्केडिंग रिड्यूस हो गया सीएसटी फेज आउट हो गया इतने टैक्सेस मर्ज करके सिंगल टैक्सेस हो गए और उसके बाद भी अगर कंज्यूमर को अगर बेनिफिट पास ऑन नहीं हो रहा है तो क्या तरीका होगा और मैं मुझे मालूम है कि गुजरात के अंदर अरेस्ट करने का पावर था अधिकांश राज्यों के अंदर वैट में नहीं था बट दैट पावर ऑफ अरेस्ट वॉज इन गुजरात बट नॉट अ सिंगल पर्सन वॉज अरेस्टेड तो जस्ट टू क्रिएट अ फियर अमंग्स द पीपल कि अगर कुछ होगा तो मेरे पास वो ताकत है मेरे पास वो हथियार है इसका मतलब ये नहीं कि पीपल विल बी अरेस्टेड और FIR दर्ज करने का अधिकार था बिहार में मैं तो करीब 7.5 साल तक वित्त मंत्री था नॉट अ सिंगल FIR वॉज लॉन्च और बाकी किसी राज्य में कितने FIR लॉन्च हुए कितने पर कार्रवाई हुई इसलिए एंटी प्रॉफिटिंग क्लॉज जो है ये आवश्यक है क्योंकि अगर वो बेनिफिट पास ऑन अगर कंज्यूमर का नहीं होगा तो स्टेट के पास कोई ना कोई अधिकार होना चाहिए दैट पावर शुड नॉट बी मिसयूज्ड लेकिन दैट पावर शुड रिमेन विद द स्टेट और मित्रों आगे आने वाले दिनों में अभी तो रेवेन्यू को स्टेबलाइज होने दिया जाए बट एवरीबडी वॉन्ट दैट दिस टैक्स स्लैब दिस डिफरेंट टैक्स स्लैब्स शुड बी रिड्यूस्ड और मुझे लगता है कि आगे आने वाले दिनों में मैं कोई टाइम लिमिट नहीं कर सकता हूं क्योंकि अभी तो रेवेन्यू जैसा बताया मित्रा जी ने रेवेन्यू नवंबर अक्टूबर महीने का और रिड्यूस हुआ है मैं उम्मीद करता हूं कि आगे आने वाले दिनों में रेवेन्यू इंक्रीज करेगा तो लेट द रेवेन्यू स्टेबिलाइज लेकिन आगे आने वाले दिनों में जीएसटी काउंसिल में देयर इज अ जनरल कंसेंसस दैट इन द कमिंग डेज इन द कमिंग मंथ्स द मोस्ट ऑफ द आइटम्स 28% शुड कम डाउन टू 18% and this 18 and 12% slab should be merged in a new slab of 15% or 14 or 16% should be created taki ek naya slab lekin abhi iske bare mein kuch bhi kehna jaldbazi hogi abhi to 1 february ko naya budget pesh hone wala hai keval naye ke kendriya budget ke liye 2 mahina bache rajyon ke bhi budget aayenge to isliye gst council aage aane wale dinon mein zarur is baat par vichar karegi कि स्लैब्स को और कम किया जाए लेकिन मित्रों मुझे तो सिंगापुर के अलावा दुनिया में कहीं दिखाई नहीं पड़ा कोई औकात और छोटे देश होंगे जहां पर सिंगल टैक्स रेट होगा इवन इन द इंटायर यूरोपियन यूनियन दैट कॉन्स्टिट्यूट अबाउट मोर देन 26 और 27 मेंबर स्टेट्स ऑफ यूरोपियन यूनियन द टैक्स रेट्स आर 4 slabs, 5 slabs एंड आई हैव सीन इवन द फ्रांस अबाउट 7 years बैक द हाईएस्ट रेट वॉज 25% एंड मोस्ट ऑफ द टैक्स रेट्स वॉज बिटवीन 17% or 18% टू 25% तो इसलिए आगे आने वाले दिनों के अंदर ये स्लैब्स को रिड्यूस करना ये हमारा एक टारगेट है दूसरा है कि इलेक्ट्रिसिटी रियल एस्टेट विच मीन्स स्टैम्प ड्यूटी एंड पेट्रोलियम दीज ये तीन सेक्टर ऐसे हैं जिसको आगे आने वाले दिनों में हम ये जरूर प्रयास करेंगे कि दैट शुड बिकम अ पार्ट ऑफ जीएसटी एज आप सबको मालूम है कि इलेक्ट्रिसिटी टैक्सेस से द स्टेट्स आर हैविंग अबाउट 31,000 करोड़ ऑफ रेवेन्यू फ्रॉम इलेक्ट्रिसिटी ड्यूटी और इलेक्ट्रिसिटी टैक्सेस और पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स पर 40% ऑफ रेवेन्यू ऑफ द स्टेट्स आर फ्रॉम पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जीएसटी काउंसिल ने एक अच्छा काम किया कि कॉन्स्टिट्यूशन अमेंडमेंट करने की जरूरत नहीं होगी और जब जीएसटी काउंसिल डिसाइड करेगी तो विदाउट अमेंडिंग द कॉन्स्टिट्यूशन द पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स विल बिकम पार्ट ऑफ द जीएसटी लेकिन एक बात मैं स्पष्ट करना चाहूंगा कि दुनिया के जिन जिन देशों में जीएसटी पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स जीएसटी का पार्ट है सो इट मीन्स द पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स विल बी द हाइएस्ट स्लैब बट ओवर एंड अबव द स्टेट्स एंड सेंटर विल बी फ्री टू लेवी टैक्सेस ओवर एंड अबव द जीएसटी एंड इट इज एवरीवेयर इन द वर्ल्ड लोगों को लगता है कि अगर पेट्रोलियम प्रोडक्ट जीएसटी में आ गया देन इट विल बी द हाइएस्ट स्लैब
it will be 28% or whichever slab will be there at time. क्योंकि 40% रिवेन्यू स्टेट्स को और सेंटर को केवल पेट्रोलियम प्रोडक्ट से आता है. सो इट इज नॉट दैट दैट द रेवेन्यू विल बी रिड्यूस्ड ऑन पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स. इट मे बी राउंड अबाउट द सेम काइंड ऑफ टैक्सेशन बिकॉज इट इज एवरीवेयर दैट ओवर एंड अबव जीएसटी द स्टेट्स आर एट लिबर्टी टू लेवी टैक्सेस ओवर एंड अबव जीएसटी. लेकिन फिर भी अगर पेट्रोलियम प्रोडक्ट्स आगे आने वाले दिनों में अगर जीएसटी में आते हैं उसका काफ़ी बड़ा एडवांटेज और इंडस्ट्री को और लोगों को मिलेगा. और मित्रों बिकॉज आई एम अ चेयरमैन ऑफ ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स विच इज लुकिंग आफ्टर जीएसटी नेटवर्क एंड एज यू ऑल नो दैट इन्फोसिस विच इज द वन ऑफ द बिगेस्ट कंपनी ऑफ दिस कंट्री विच इज इम्प्लीमेंटिंग द जीएसटी नेटवर्क एंड दिस जीएसटी इज द बैकबोन ऑफ IT, बैकबोन ऑफ GST. और मुझे पता नहीं चार साल पहले कैसे GST इम्प्लीमेंट होता क्योंकि उस समय तक जो IT नेटवर्क की जो स्थिति थी GST की जो स्थिति थी. तो मित्रों मैं एक बात आपको दावे के साथ कह सकता हूँ कि वी हैव हायर्ड द बेस्ट कंपनी ऑफ दिस कंट्री इन्फोसिस एंड दे आर डूइंग देयर बेस्ट, दे आर मेकिंग देयर बेस्ट एफर्ट. और मैं आपको बता सकता हूँ कि कल तक more than 3 crore 20 lakh returns have been filed in the last 4 months. 3,20,000 से ज़्यादा return पिछले लगभग 4-4.5 महीनों के अंदर और IT network पर file हुए हैं. And on a single day, 20th November, more than 18 lakh returns were filed on a single day. So this IT network is robust. It is more than capable. And as on today, only 30% capacity of IT network has been utilized. Only 30% capacity of the network. ये अभी भी 70% capacity network का utilize करना बाकी है. और एक दिन 20th November को 17,80,000 returns were filed. On the same day, 6.87 lakh payments were made. And on the same day, 10 लाख रजिस्ट्रेशन फॉर अप्रूव्ड. यानी अगर एक दिन के अंदर IT का नेटवर्क और एक इन अ सिंगल आवर मोर देन 1,40,000 रिटर्न आर फाइल्ड इन अ सिंगल आवर. मैंने ये डेटा इसलिए आपके सामने रख दिया कि जो IT का नेटवर्क इज वेरी रॉबस्ट, इट इज कैपेबल और वो किसी भी तरह की चीजों को, किसी भी तरह के चैलेंज को फेस करने के लिए इट इज फुल्ली कॉम्पिटेंट बिकॉज आई एम मॉनिटरिंग दिस इम्प्लीमेंटेशन ऑफ GST नेटवर्क. आई एम इंटरेक्टिंग विद दिस इन्फोसिस कंपनी, आवर इंटायर ऑफिशियल्स एंड अ ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स विच इज हैविंग मेंबर्स फ्रॉम आंध्र, फिर फ्रॉम कर्नाटका एंड उड़ीसा एंड अदर स्टेट्स. और मित्रों अभी हम लोगों ने, और अभी जो सबसे बड़ा इशू है, आई थिंक आफ्टर दिस मीटिंग ऑफ गुवाहाटी की मीटिंग के बाद, इशू ऑफ टैक्स रेट्स, 90% इश्यूज रिगार्डिंग टैक्स रेट्स हैव बीन सॉल्व्ड और हैज बीन रिजॉल्व्ड. अब कुछ इश्यूज बचे हैं जिसको आगे आने वाले दिनों में हम रिजॉल्व कर सकते हैं. बट आई पर्सनली फील दैट मोर देन 80% ऑफ इश्यूज कंसर्निंग टैक्स रेट्स हैज बीन रिजॉल्व्ड. अभी सबसे बड़ा इश्यू कॉम्प्लायंस का, और मुझे लगता है कि आगे आने वाले दिनों के अंदर सबसे बड़ी इशू यह है कि टू मेक दिस आईटी नेटवर्क मोर एंड मोर यूजर फ्रेंडली. हम सिस्टम को कैसे और यूजर फ्रेंडली बना सकते हैं, कैसे हम सिंप्लीफाई कर सकते हैं. आज ही आपने अखबारों में देखा होगा GST नेटवर्क का एक समाचार आया अखबारों के अंदर कि रिटर्न के अंदर पहले जहां 14 पेज का रिटर्न था, 6 questions पूछे जाएंगे. इफ योर टैक्स लाइबिलिटी इज जीरो तो आपको सीधे क्या कहते हैं, सबमिट बटन प्रेस करना है एंड योर रिटर्न विल बी फाइल्ड. यानी रिटर्न्स को इतना सिंप्लीफाई कर दिया जा रहा है, इतना कर दिया गया है, आपको 6 अलग अलग तरह के क्वेश्चन पूछे जाएंगे. अगर जीरो लाइबिलिटी है तो आपको सारे उस पर पूरे फॉर्म के थ्रू जाने की जरूरत नहीं है, आप सीधे फॉर्म सबमिट कर सकेंगे.
मित्रों मुझे मालूम है कि सबसे बड़ा इश्यू इस समय रिफंड का बना हुआ है और रिफंड जो है उसमें कुछ दिक्कतें आ रही हैं, उसका समाधान करने में लगे हैं। रिफंड का भी अक्टूबर एंड तक का आईजीएसटी जो एक्सपोर्ट के अंदर जो आईजीएसटी में जो पेमेंट किया गया फॉर द एक्सपोर्ट उसको ऑटोमेटिक तरीके से उसका रिफंड होना प्रारंभ हो गया है। बट रिगार्डिंग इनपुट टैक्स क्रेडिट एंड अदर इश्यूज, ये तमाम तरह के इश्यूज हैं जिस पर हम लोग काम कर रहे हैं। लेकिन मित्रों धीरे धीरे कंप्लेंट्स आने कम हो गए और जो आईटी का, इसलिए अगर बॉटम लाइन कोई पूछे कि आगे आने वाले दिनों में सबसे बड़ा इश्यू क्या है जीएसटी काउंसिल के सामने, तो वो है सिंप्लीफिकेशन। मैंने रिटर्न्स को, फॉर्म्स को, पूरे सिस्टम को और ज़्यादा सिंप्लीफाई कैसे किया जाए और ज़्यादा यूजर फ्रेंडली कैसे बनाया जाए, इस पूरी कोशिश में हम सारे लोग लगे हैं। मैं विस्तार से उसमें नहीं जाऊंगा, पिछले 3 महीनों में किस किस तरह के चेंजेस हमने लाए हैं और यहाँ बैठे लोगों के साथ कठिनाइयाँ कम होंगी, लेकिन जो छोटे डीलर्स हैं, जो छोटे मैन्युफैक्चरर्स हैं, जो छोटे ट्रेडर्स हैं, और मैं बिहार का डेटा देख रहा था तो 1.5 करोड़ से नीचे जो जीएसटी में रजिस्टर्ड लोग हैं, 88% डीलर्स इन बिहार और बिलो 1.5 करोड़ 88% डीलर्स। तो जो रियल प्रॉब्लम इज बीइंग फेस्ड बाय दोज पीपल और बिलो 1.5 करोड़, और उनके लिए हम लोगों ने हाल के दिनों में बहुत सारे कंसेशंस, बहुत तरह के इंसेंटिव्स, बहुत तरह की चीज़ों को और हम लोगों ने देने का काम किया था। और मित्रों जो रेवेन्यू भी आता है, 90% ऑफ रेवेन्यू इज कमिंग ओनली फ्रॉम 10% ऑफ द डीलर्स, 90% रेवेन्यू एंड 90% एंड 10% और 14% ऑफ रेवेन्यू इज कमिंग फ्रॉम 90% ऑफ द रिमेनिंग डीलर्स। तो इसलिए हमको ज़्यादा चिंता इस बात की है कि जो 88 और 90% जो स्मॉल डीलर्स हैं, जो MSME हैं, जो ट्रेडर्स हैं, उनकी कठिनाइयों को हम कैसे दूर कर सकें। इससे मैंने कहा कि अगर बॉटम लाइन अगर कहा जाए कि आगे आने वाले दिनों में जो सबसे बड़ा चैलेंज है वह है सिंप्लीफिकेशन ऑफ द इंटायर प्रोसेसेस, कैसे इसको सिंप्लीफाई किया जाए। और इसलिए GSTN नेटवर्क के लिए जो ग्रुप ऑफ मिनिस्टर्स की जो कमेटी बनी है उसके कन्वेनर के नाते हम लोगों ने टास्क दिया इन्फोसिस को, और अभी मुझे बताते हुए खुशी हो रही है मोस्ट ऑफ द रिटर्न्स आर इन ऑफलाइन मोड, अधिकांश चीज़ों को ऑफलाइन, हर चीज़ को आप प्रीव्यू कर सकते हैं, हर चीज़ को प्रिंट करने के पहले प्रीव्यू कर सकते हैं, आप उसको प्रिंट कर सकते हैं, एडिट की फैसिलिटी, ज़्यादा से ज़्यादा वार्निंग, ज़्यादा से ज़्यादा पॉपअप्स, ये तमाम जो चीज़ें हो सकती हैं इंटरैक्टिव मोड में लाने के लिए, यूज़र फ्रेंडली लाने के लिए, इसको हम करने का प्रयास कर रहे हैं। मित्रों मैं इतना ही कहूँगा, अगर यूरोपियन यूनियन के 27 देश मिलकर एक यूनियन बना सकते हैं, अगर यूरोपियन यूनियन के मोर देन 27 मेंबर स्टेट्स कैन रिमूव दियर बॉर्डर चेक पोस्ट, अगर वो एक एंटिटी के नाते काम कर सकते हैं, तो ये पूरा हिंदुस्तान जिसमें 29 राज्य और 37 एंटिटी है कि मिलकर वन नेशन वन टैक्स के सपने को हम पूरा नहीं कर सकते हैं, मुझे लगता है कि कर सकते हैं। एंड दीज आर द टीथिंग प्रॉब्लम्स, और टीथिंग प्रॉब्लम ये शब्द ही आया है कि जब बच्चा पैदा होता है उसको जब दांत आने लगते हैं तो उसको तरह तरह की कठिनाइयाँ होती है, उसको डायरिया होने लगता है, उसको बुखार हो जाता है, तरह तरह की प्रॉब्लम्स होती हैं। सो इट इज़ नोन एज अ टीथिंग प्रॉब्लम, बट द मदर इज़ हैप्पी कि बिकॉज शी इज़ फेसिंग दिस टीथिंग प्रॉब्लम इनिशियली, लेकिन इसके बाद वो टीथिंग प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा और बच्चा बड़ा होगा। और इसे मैंने कहा कि मैंने देखा है वैट के दौर को और मैं कॉन्फिडेंट हूँ, आई एम फुल्ली ऑप्टिमिस्टिक कि आने वाले दिनों में चाहे बंगाल का कंसोलिडेटेड फंड हो या बिहार का हो या जम्मू कश्मीर का हो, फंड्स की कोई कमी नहीं रहेगी, टैक्स रेवेन्यू का कोई प्रॉब्लम नहीं रहेगा, केंद्र का हो या राज्य का। और जीएसटी काउंसिल में मित्रा जी भी हैं, मैं भी हूँ, द्राबू साहब भी हैं, अब बहुत ही सेंसिटिव, बहुत ही संवेदनशील, बहुत प्रो एक्टिव जीएसटी काउंसिल है और लोगों के इश्यूज को रिजॉल्व करने की हमारी ताकत, हम लोगों में ताकत है, और उसमें फिक्की के लोगों के माध्यम से देश के लोगों को ये विश्वास दिलाना चाहूँगा कि धीरे धीरे समस्याएं कम हुई हैं, लेकिन लेट द सिस्टम स्टेबलाइज। और मुझे एक बंदर की कहानी याद आती है कि एक बंदर को कहीं से एक
चना का एक दाना मिल गया, उसने जमीन में उसको गाड़ दिया और हर एक घंटे पर निकाल कर देख रहा है कि वो ग्रो किया कि नहीं किया उसमें, और अंकुर हुआ कि नहीं हुआ, और दो घंटे के बाद गुस्से में आकर उसको चना ही उसने खा लिया। तो मैं इतना ही कहूंगा कि सिस्टम को मौका दीजिए, और अगर दुनिया के 170 देशों में अगर जीएसटी सफल हुआ है तो भारत के अंदर भी ये सिस्टम सफल होगा, मुझे तो 1% भी डाउट नहीं है, क्योंकि मैंने पहले के भी दौर का, आई एम नदर एन इकोनॉमिस्ट, आई एम सिंपल बीएससी ग्रेजुएट, बट आई एम ए पॉलिटिकल एक्टिविस्ट, और वो रह कर हमने बिहार में भी, और बिहार में किस तरह का टर्न अराउंड आया ये आज ये सेशन नहीं बताने की आवश्यकता नहीं है। सो मैं इतना ही कहूँगा, जिस जीएसटी काउंसिल में अमित मित्रा जी जैसे लोग हैं, द्राबू साहब जैसे लोग हैं, अरुण जेटली जैसे लोग हैं, इसहाक साहब जैसे लोग हैं, मैं मुझे पूरा विश्वास है कि अपने सारे मतभेदों के बावजूद हम उन सारे चैलेंजेस का मुकाबला करेंगे और सिस्टम को आगे आने वाले दिन जितना सिंप्लीफाई हो सकता है हम सिंप्लीफाई करेंगे। तो मित्रों, मैंने बहुत समय लिया, इन्हीं शब्दों के साथ मैं अपनी बात समाप्त करता हूँ। धन्यवाद।